أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم ما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جیسا کہ آپ کے سامنے عنوان جادو اور شرک، حالانکہ موضوع کے اندر اور بھی دو تین چیزیں داخل ہونا چاہیے تاکہ موضوع تھوڑا سا اس کا حق مستوفی ہو جائے. پہلی چیز، آپ کو معلوم ہے کہ اسلام میں جادو کا لفظ سحر جو قرآن میں بھی آیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بھی ذکر کیے ہیں. پہلے اس کے بارے میں تھوڑا سا معلوم ہونا چاہیے کہ اس جادو کے بارے میں بات کر رہے ہیں. بعض لوگ کسی شرکسوں میں ادھر ادھر دیکھتے ہیں کہ جادوگر کچھ دکھاتا ہے، وہ ہینڈ ٹرکس ہے، وہ جادو سے تعلق نہیں رکھتا ہے. وہ لوگ بولتے ہیں مجازی طور پر کہ جادو کر رہے ہیں، حالانکہ وہ ہینڈ ٹرکس رہتے اور ایک معاملہ یعنی کہ کھیل آنکھوں کے اوپر تھوڑا سا گزار دیتا ہے ہینڈ ٹرک سے، مگر وہ جادو سے مراد نہیں ہے ہماری گفتگو. جو اہل علم اس کی تعارف کرتے تھے ہیں ما خفی السبب، جو ایک چیز نتیجہ سامنے آتا ہے مگر اس کا سبب خافی رہتا ہے، یعنی کہ آپ کو دھواں دکھا تو آپ کو تصور رہیں گا کوئی نہ کہیں کچھ جل رہا ہے، کچھ آگ تو ہے، مگر یہ بغیر آگ کا دھواں دکھا تو ایک حیرت انگیز چیز محسوس ہوتی ہے. بہرحال اسلام میں سحر کا ذکر قرآن مجید میں بے شمار وقت آیا ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے یعلمون الناس السحر وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، آیت نمبر 102 سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرمائے کہ جادو سیکھنا اور سکھانا اور یہ ان کے لیے ایمان کی خرابی اور نقصان دہی ہے، اور ويتعلمون اور وہ لوگ ایسی چیز سیکھتے سکھاتے ہیں ما يضرهم ولا ينفعهم، جو ان کے لیے نفع بخش نہیں بلکہ نقصان دہ ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ارشاد فرمائے اجتنبوا السبع الموبقات، سات معاملات جو ہلاکت آپ کو جہنم میں ڈبانے والے ہیں اس سے اپنے آپ کو پرہیز کرتے ہوئے بچا کے رہیے اپنے آپ کو. قلنا وما هن یا رسول اللہ، صحابہ کرام جب دریافت کر کے پوچھے اللہ کے نبی کون سی یہ سات چیز ہے، قال الاشغاك بالله، پہلے شرک کو ذکر کرے صلی اللہ علیہ وسلم، و ایک روایت میں آیا ہے وہ سحر جادو، وعقوق الوالدین ماں باپ کی نافرمانی، اور بہت سے دیگر چیزیں اس میں سات چیزیں ذکر ہوئے ہیں. کہنے کا مقصد، کیونکہ اب مختصر موضوع کا حق کافی وقت زیادہ لگ جاتا ہے، مگر ہم بیسک سٹرکچر ڈال رہے ہیں اس کا. پہلی چیز، یہ علم جو جادو کا ہے اللہ تعالیٰ ایک فتنہ اور آزمائش کے طور پر اتارے ہیں دو فرشتوں کے ذریعے. اس کی تفصیلات سورہ بقرہ آیت نمبر 102 میں آپ کو مل جاتی ہیں. پھر جادو کا شرعی حکم اسلام میں کیا ہے، اور ایک سوال اٹھتا ہے کہ بہت سے طبقہ مسلمانوں کی امت میں ہی کہتی ہے بھائی کوئی جادو وادو نہیں ہوتی، یہ نفسیاتی بیماری ہے، جادو کا کوئی چیز کا معنی اور مطلب نہیں، جادو اگر حقیقت میں ہوتی ہے تو ہم کو کر کے بتاؤ، ایسے عقلی امور لے کر سامنے رکھتے ہیں اور بنیادی علمی مباحثہ نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ دلائل کے اوپر بات سچی اور جھوٹی ثابت ہوتی ہے. تو یہاں پر
ये सहर के ताल्लुक से जो लोग इनकार कर दिए कि ये सिर्फ वाहिया चीज़ें, अकल की कमज़ोरी, दिमाग का नफसियाती बीमारी या इस तरीके से कहते हैं और इनकार करते हैं कि जादू की हाल हकीकत कुछ भी नहीं, तो हम क़ुरान और सुन्नत हमारे दरमियान फ़ैसला करने वाली है, क्योंकि हम ईमान वाले हैं, अल्लाह रसूल की बात को सामने रखते हैं और उसके सामने सर झुका कर कबूल करते हैं। पहली चीज़ अल्लाह सुब्हानहु व तआला जब ज़िक्र किए हैं ये जादू का मामला, क़ुरान मजीद में बेशुमार सूरों में आप सूरह शुआरा, सूरह आराफ़, सूरह ताहा, दीगर सूरों में आप देखेंगे अल्लाह ताला ज़िक्र करे हैं मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला, डिबेट किसके साथ, जादूगरों के साथ, फिरौन के जो जादूगर उनके तरफ से फिरौन का साइड लेकर आए थे, ये मुकाबला हुआ और इसका ज़िक्र कई जगह कुरान में मौजूद है मुदल्लल तरीक़े से। अब सवाल ये है कि इस्लाम में अगर जादू की हकीकत नहीं होती, जादू कुछ भी नहीं है, तो फिर अल्लाह के नबी क्यों खबरदार करते हैं हमको कि तुम लोग इस चीज़ से बचो, ये मोहलिक चीज़ है, क्यों अल्लाह ताला उसको शरीयत में हराम करार देते हैं और कहते हैं ये नुकसानदा है, तुम्हारे लिए नफा बख्श नहीं, ये ईमान को हटाने वाली चीज़ है। अगर ये कोई चीज़ ही नहीं तो फिर अल्लाह रसूल हमको क्यों इतना डरा रहे हैं, ये चीज़ से बचो, परहेज़ करो, ये चीज़ के तरफ मत आओ, कुछ ना कुछ उसकी हैसियत है, बल्कि तो आगाह किया जा रहा है शरीयत में, ये एक तसव्वुर है इस्लाम का। दूसरी दलील आप देख सकते हैं कि इस्लाम की शरीयत अल्लाह के तरफ से अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन, क्या अल्लाह ताला बेहतर हुक्म फ़ैसला देने वाला नहीं है क्या, और जो फ़ैसला देता है परवरदिगार, शरीयत जो दिया है हमको अदल व इंसाफ पर कायम है और किसी के साथ जुल्म ज़्यादती नहीं करती है, और शरीयत का मामला इसके आगे किसी की गुंजाइश नहीं उसको तरमीम करे आगे पीछे हम और आप एडिशनल या रिमूव करना कोई हुक्म उसमें से। अब सवाल ये है इस्लाम की शरीयत में आप जैसा जुर्म करेंगे उतनी ही सज़ा बड़ी होती है। कोई इंसान शराब पीता है, शराब की सज़ा शरीयत में उसको 40 कोड़े मारे जाते हैं। कोई इंसान चोरी करता है निसाब के ऊपर तो उसका हाथ काटा जाता है। कोई कत्ल करता, कत्ल के बदले उसका गला काटा जाता है, हाथ नहीं। जुर्म जितना बड़ा हुआ सज़ा भी उतनी बड़ी हुई। इस्लाम की शरीयत में जादूगर की सज़ा क्या रखी गई है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए लिस्साहिर दरबतुन बिसैफ, सर कलम किया जाए। अब ये जाहिल नाकिस लोग जो बोलते हैं जादू कुछ भी नहीं है, तो फिर नऊज़ु बिल्लाह आप तो इस्लाम पे अल्लाह रसूल पे तोहमत डाल दिए हैं कि इस्लाम बेगुनाहों को कत्ल कर दे रहा। ये आप और हमारी औकात नहीं कि अल्लाह की शरीयत पे नुक्ता चीनी करके हम अपने जाहिल दिमाग को सामने लाकर कहें नहीं भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, तो फिर अल्लाह रसूल खामखा लोगों को कत्ल करें, और दीन इस्लाम ऐसा जुल्म करने वाला दीन है जो कि दीन इस्लाम के अंदर एक छोटा वाक़ा मैं आपको सिखाता हूँ और समझने की अखलाकी मुद्दा है, और ये हमारे दिलों के और मामलों में भी एक दूसरी चीज़ की ताज़ा तरीन कर देती है। वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के फतह के लिए पेश आए सहाबा किराम के साथ एक 10,000 की फ़ौज लेकर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी का नाम क्या था, किसी को मालूम है? जी जिसको मालूम है हाथ उठाए, हम इनाम भी देंगे बच्चों को, हमारे बड़ों को भी, ठहरिए थोड़ों को दे देंगे चांस, हाथ उठा के जवाब दीजिए, किसी को मालूम है नबी की ऊँटनी का नाम? हाँ बोलो, कसवा। कसवा नबी की ऊँटनी का नाम है, मगर उन्होंने दूसरों से सुने, रिवायत नकल कीजिए, अच्छा शाबाश, मालूमात तो रखना है इंशाल्लाह। तो कसवा जब मक्का में दाखिल होने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर सवार है, आगे बढ़ना चाह रहे, कसवा वहीं रुक गई, आगे नहीं बढ़ी। सहाबा किराम कहने लगे खलअत अल-कसवा, कसवा ने नाफरमानी करी। अब आप सोचिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब क्या आया, सहाबा किराम बोल रहे कसवा नाफरमान हो गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी की दिफा करते हुए फरमाए मा खलअत अल-कसवा वमा ذاك لها بخلق, कसवा ने नाफरमानी नहीं की और ना उसके अखलाक है नाफरमानी करने के, कि
क्यों? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिफेंड किसका कर रहे हैं? एक ऊंटनी का। क्यों? क्योंकि उसके साथ चंद साल गुजारे, उसके नेचर अखलाक से वाकिफ है। आज कितने हमारे आदमियां औरतें अपने शोहर बीवी के साथ जिंदगी गुजारे, नेचर मालूम है, फिर भी झगड़ने में खसूमत कितनी बड़ी कर देते हैं। अरे भाई, डील करना है तो पूरी हिस्ट्री लाइफ की लाओ, पूरे छाया और नेचर से डील करो, ना कि एक छोटी झड़प पे आप फैसले सुना देना, झगड़ा कर लेना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिफेंड किसकी कर रहे हैं? ऊंटनी की, कि ये उसके अखलाक नहीं और वो नाफरमान नहीं हुई है। सुभान अल्लाह। अब इस्लाम एक ऊंटनी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज्जत करके और सहाबा किराम को सफाया दिला रहे हैं कि ऊंटनी हमारी ऐसी नहीं है, मैं उसके साथ कई सालों से गुजार रहा हूँ। वलाकिन हबसहा हाबसुल फील, मगर ऊंटनी को इस बात का डर खौफ हो गया है, जो हत्तियों का हमला मक्का पे हुआ था वो मंजर शायद उसको याद है, इसलिए रुक गई। बस बात खत्म। अब हम आ रहे हैं कि इसी मौजू पे कि इस्लाम जब एक ऊंटनी के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवारा नहीं करें, तो फिर एक आम इंसान, मासूम, बेगुनाह, उसकी जान को कत्ल करने पर क्यों हुक्म देते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में इरशाद फरमाए कि एक औरत को अल्लाह ने जहन्नुम में डाला है, सिर्फ वो एक बिल्ली को कैद करके रखी, ना उसको खिलाई, ना उसको खाने के लिए, ढलाश करने के लिए रास्ता खोल कर दी, एक बिल्ली की जान गई तो अल्लाह ताला उसको जहन्नुम में डाला। अब सोचिए, क्या इस्लाम जादूगर और जादू करने वालों को जब सर कलम किया जाता है और कत्ल किया जाता है, और आप आकर कहते हैं इस्लाम में ऐसी कोई चीज़ है? यहाँ तक के बस दुआत हमारे भी बात करते हैं ऐसी बात, और मैंने सुना खुद से कि वो लोग खुद अलग ऐलान करते हैं कि जादू वादू की कोई हकीकत नहीं। तो इनसे कहा जाए कि इस्लाम खामखा बेफजूल शरीयत नहीं, मकासद शरीयत के बहुत बड़े होते हैं। अगर दुनिया के अंदर कोई आपका कत्ल करता है तो कत्ल के बदले कत्ल होता है, सज़ा वैसी ही, जब तक के खून वाले माफ़ी नहीं कर दिए, अपने तरफ से विदड्रा नहीं हुए, जब तक सज़ा खून का बदला खून है, कत्ल अमद में वांटेडली। फिर आपको मालूम कुरान मजीद के दो आयतें देख लीजिए, सूरह बकरा में है, वल्फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल वल्फितनतु अकबर मिनल क़त्ल। किसी को ईमान से सरकाकर हटा दे, किसी को ईमान से बेईमान कर दे, उसके कत्ल करने से ज़्यादा बुरा है, उसके कत्ल करने से ज़्यादा बदतर और बड़ा है। क्यों? क्योंकि किसी का कत्ल हो जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या जाएगा? आपकी दुनिया जाएगी, जो कि एक दिन जाना ही है। मगर अगर आपका ईमान चला गया, ना आप यहाँ के रहेंगे ना वहाँ के रहेंगे। कितनी बड़ी लूटमारी हो रही है जालिमों से, ये जादूगरों से, इसका ख़तरा बहुत बड़ा है हमारी उम्मत में, और इसका ख़तरे का अंदाज़ लोग को महसूस नहीं है, और यहीं पर सबसे बड़ा धोखा और किलिंग पॉइंट आ रहा है कि लोग जादूगर का नाम हटाकर आमिल रख दिए। नाम कुछ भी रखो, सच्चाई अमल से दिख के आती है। और आज ये चीज़ को पहचानना और जानना और उसका अवेयरनेस और उसका शऊर और बेदार करना और इस्लाम का शरीयत का बड़ा हुक्म पेश करना और लोग को उनके ईमान की तहफ़ुज़ के लिए सरमाया उनका जमा करके ये चुराने वालों से बचाना, ये दीन की एक बहुत बड़ी फरीज़त है। क्यों? क्योंकि जादू का मामला शिर्क से बिल्कुल एक सिक्के के दो रुख होते, इधर अगर जादू है पीछे शिर्क, पीछे ये दोनों एक ही चीज़ होती गालिबन, और ये बड़ा रास्ता है जो शिर्क की तरफ लेकर जाता है। चले हम बात को आगे लेकर चलेंगे। दूसरी दलील मालूम हो गई कि सज़ा इस्लाम खामखा नहीं देता है, अगर कुछ जुर्म नहीं, कुछ बड़ा जुर्म है तो बड़ी सज़ा होगी, तो कत्ल के बदले कत्ल, जादू के बदले भी कत्ल, क्योंकि ये बहुत बड़ा जुर्म है। नंबर तीन, दलील नंबर तीन, आप सूरह ताहा आयत नंबर 65 से लेके 70 तक, उसमें अल्लाह सुब्हान व तआला ये डिबेट का मामला पेश कर रहे हैं, और वो मंजर आम मैदान में है, और मूसा अलैहिस्सलाम वो लोग जब टाइम मांगे कहाँ पर और किस वक्त आना मुकाबले के लिए, डिबेट के लिए, तो क्या कह दिए थे सूरह ताहा में, मौईदुकुम यौमुज़्ज़ीना, जो ईद का दिन मनाया जाता, जीनत बख्श इंसान, कपड़े अच्छे पहनना, अच्छे नए कपड़े पहनना, नए चीज़ों को, ये जीनत का दिन है, तो ईद के दिन से मुराद है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ऐसा दिन चुने हैं कि सारी पब्लिक जमा हो जाती है और सब कोई ये चीज़ के मैदान में सामने रहते हैं। क्यों? क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह के ऊपर यकीन है
कि सच्चाई कभी कमज़ोर और रुस्वा नहीं होती, हक हक होता है। वा युहशर अन्नास दुहा, अब जादूगरों ने फिरौन के तरफ से साइड लेकर आए और मूसा से मुकाबले के लिए ठहर गए। अब आयत को एक एक पॉइंट को देखिए आयत में, قالوا يا موسى اما ان تلقي واما ان نكون اول من القى, اے موسى آپ اپنی چال چلیں گے یا ہم ہماری چال شروع کرنا؟ قال بل القوا, تم لوگ تمہاری چال شروع کیجیے. فاذا حبالهم وعصيهم, اللہ تعالی فرما رہے ہیں ان کے لاٹھی ان کے رسیاں جو لوگ میدان میں ڈالے, يخيل اليه من سحرهم انها تسعى, ان کی جادو اور کرنی کی اثرات سے موسیٰ کو ایسا لگا ہے کہ یہ چل پھر رہی ہے, حرکت میں دوڑ رہی ہے, یہاں سے وہاں جا رہی ہے. اب معاملہ کیا ہے, موسیٰ علیہ السلام ایک معمولی نبی نہیں ہے, یہ پانچ ہمت والے پیغمبر انبیاء میں سے ہیں, اولو العزم بولتے ہیں ہمت والے پیغمبر. جانتے ہیں آپ کون کون ہیں موسیٰ کے ساتھ اور کون ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام اور نوح علیہ السلام. یہ پانچ کو اولو العزم من الرسل کہا جاتا ہے. تو موسیٰ کی خاصیت اور ایک ہے جو سارے پیغمبروں سے افضل, یعنی کہ ایک خصوصیت دی گئی ہے, وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, کلیم اللہ کہا جاتا ہے, یعنی کہ جو وحی کے انتظار میں نہیں اللہ سے ڈائریکٹ گفتگو کرتے, کلیم اللہ. یہ خاصیت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ اللہ سے ڈائریکٹ گفتگو کرتے تھے. اب جب یہ لوگ اپنے لاٹھی رسیاں ڈال دیے میدان میں اور موسیٰ کو یہ نظر آ گیا کہ یہ چل پھر رہی ہے اور میدان میں ہلچل مچ گئی, نتیجہ اللہ تعالیٰ پیش کر رہے ہیں. اب باہر کا منظر تو سب کو نظر آتا ہے, آپ کے دل کی حال کون جانتا ہے؟ آپ جانتے ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ جانتا ہے, کوئی آزو بازو والا بھی آپ کے دل کی کیفیت نہیں جان سکتا. تو یہاں اللہ سبحانہ وتعالی جب وہ کیفیت طاری ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ موسیٰ کے اندر کا اسکیننگ کر کے بتا دیا, فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً, موسیٰ کے اندر خوف طاری آ گئی. کیا ہوا, موسیٰ کا شوگر ڈاؤن ہوا یا بی پی ہائی ہوا, کیا ہوا, یہ کس کا اثر تھا؟ اب جو لوگ بولتے جادو کا اثر ہوتا ہی نہیں, یہاں ایک پیغمبر ہل گیا اور اللہ تعالیٰ اس کی تصویر اندرونی دے رہے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ خود وہی آیت کے پیچھے وہی آیت کو مکمل کرتے ہوئے فرمائے, قلنا لا تخف, ہم نے کہے موسیٰ آپ مت ڈریے. اگر موسیٰ نہیں ڈرے تو پھر اللہ تعالیٰ کہے کو تسکین قلب دے رہے, انک انت الاعلی, آپ خوف زدہ ڈرو مت, آپ ہی ان کے اوپر بھاری ہونے والے ہیں. تو معاملہ ایک پیغمبر کو اندر سے خوف طاری اور ڈر وجل, کیوں؟ کیونکہ یہ چیز کا اثر ہوا ہے. اب آپ بولیں گے جادو کا اثر نہیں ہوتا تو پھر یہ قرآن کی آیت کو ڈیلیٹ کرنا پڑتا. تو یہ حقیقت ہے کہ جادو کے اثرات اور آثار ہوتے ہیں اور لوگ کو ایمان سے بے ایمان کر دیتے ہیں, اور اس کے چند واقعات میں آپ کے سامنے بیان کروں گا مختصر وقت میں, کیونکہ بہت سے واقعات بہت سے چیزیں ہیں جو لوگ اس کے بارے میں ابھی تک اس کا راز نہیں جانتے. چلے یہ معلوم ہو گیا کہ شریعت میں جادو ہے یا نہیں ہے, یہ آپ کو دلائل سامنے آ چکے ہیں, اور اس سے معلوم ہوا ہے کہ اسلام میں حتیٰ کہ عمر فاروق کی خلافت میں بھی تین جادوگروں کو قتل کیا گیا تھا. اس وقت اس کے بعد میں بھی حفصہ کے پاس بھی ایک جادوگرنی تھی, اس کو بھی قتل کیا گیا تھا. تو کہنے کا مقصد شریعت کبھی غلط نہیں ہو سکتی, پوری دنیا غلط ہو سکتی, یہ مثبت بات ہے. اب سوال یہ ہے کہ بعض لوگوں کے پاس ایک وسوسوں کا بھی شکار ہو جاتے ہیں, چھوٹی موٹی چیز ہوتی ہے, چلے میرے کو جادو ہو گئی, کیا میرے کو کالا جادو ہوا, فلاں جادو ہوا. ایمان والے کبھی یہ حالت سے ڈر خوف نہیں لیتے, اور نہ یہ ہمارے لیے ڈرنے کی بات ہے. کیوں؟ کیونکہ زندگی میں جیسا سردی زکام بخار ڈینگو کووڈ ہوتا ہے, اس طریقے سے انسان کو نظر لگنا, حسد ہونا, جادو ہونا, مختلف چیزوں کے شکار بھی ہو سکتا ہے. روح بھی ایک چیز ہے جو اس کو کچھ اٹیک ہوتے ہیں, جیسا کہ فزیکل ڈیزیز ہوتے ہیں انسان کے جسم کو, اس طرح اسپریچول ڈیزیز پرابلمس بھی آتے ہیں جان پہ, اور یہ اس کے دلائل بہت موجود ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں. انشاءاللہ تعالی مختصر کر کے ذکر کریں گے. بس اب سوال یہ ہے
कि जादू करने वाली जिसको यहाँ पर बर सग़ीर में अक्सर आमिल कहा जाता है। अब लोग अक्सर जब कुछ ऐसे हालात से परेशान होते, कौन है जान पहचान में, किसके पास जाना, उनका कैसा मामला होता, घर के अंदर मामला काबू नहीं पाया जा रहा, पेशेंट तकलीफ़ में हद से ज़्यादा बेकाबू है, मुख्तलिफ वारदात आते जो इंसान के हालात को बेहाल कर देते हैं। और शयातीन सबसे पहला पसंदीदा चीज़ उनका कि ईमान से शिर्क पे आपको लेकर जाए, और सबसे पहला मिशन उनका शिर्क के तरफ ही होता है। इसलिए ये मामलात के अंदर सबसे ज़्यादा ईमान चला जाता है, क्योंकि लोग बौरांगी परेशानी में सुधरता नहीं, किसके पास भी चले जाते हैं, ईमान बिका बिकने दे मगर टेम्पररी रिलीफ तो हो रहा ना, और वो सबसे बड़ी मुहलिक मामला है। आप छोटी दुनिया के खातिर अपनी बड़ी आखिरत को खोना नहीं चाहिए, यह अकलमंदी नहीं। और अल्लाह को पाने के बाद अल्लाह की साझदारी खो देना, ये सबसे बड़ी नुकसान और मोहलिक चीज़ है। तो ये अलामात कुछ अल्लाह ताला ने रखा है, अहले इल्म उसको जमा करे हैं और बताए तजुर्बे के अतबार से कि सही और ग़लत इल्म रखने वालों की पहचान कैसा कर सकते हैं। और हम इसके बाद इंशाल्लाह जादू के अकसाम पे जाएंगे, बाज़ सिम्टम्स भी बताएंगे, ताकि हर कोई अपने आप को चेक कैसा कर ले सके और इलाज भी खुद अपन कैसा कर सकते हैं। ये भी एक आसान नुस्खे हैं, इसमें किसी की ज़रूरत नहीं, सिर्फ सच्चा तवक्कुल और तौहीद ईमान है और उससे हटके कुछ नहीं। तो पहली चीज़, ये जो गलत अमलियात करते हैं या आमिल जिसको कहते हैं जादूगर, हकीकत में नाम कुछ भी रहें दे, चाहे वो हाफिज साहब रहे चाहे कुछ भी रहे, उनका अमल देखिए, अमल से तोला जाता है पहचान। ये लोग हत्ता के फ़ोन के ज़रिए और मुख्तलिफ राबते में आने से सबसे पहली चीज़ आपका नाम, आपकी माँ का नाम पूछना चाहते हैं। और हमारे पास भाइयाँ बहना ऐसे हो गए कि अपने इलाज के खातिर ईमान जा रहा था भी उसकी परवाह नहीं करते, वो लोग माँ का नाम क्यों पूछते हैं, एक क्वेश्चन है, आखिर इसके पीछे राज क्या है। इंसान कोई भी हॉस्पिटल गया तो डॉक्टर आपका नाम एज लिख लेता है, आपका वालिद नाम, वालदा नाम, खाला फुप्पू, दादा दादी, नाना नानी, अम्मा, उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आपकी एज के हिसाब से बीपी, शुगर, जो भी टेस्ट करना है, आपका हाइट वेट जो देखना है, वो हिसाब से मर्ज के सिम्टम्स के पहचानने के लिए रहते हैं। ये लोग का राज जो माँ का नाम पूछते हैं, आप लोग को मालूम होना चाहिए कि ये लोग सहारा और ताल्लुक़ इनका शयातीन का है, और ये लोग कभी कामयाब नहीं होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाए वला युफ्लिहु साहिरु हैथु अता, जादू करने वाले कहाँ पर कभी भी आओ कामयाब हरगिज कभी नहीं हो सकते। चाहे बज़ाहिर थोड़ी कामयाबी उनको मिल रही है, मगर वो उनके लिए हलाकत और जहन्नुम का गढ़ा है। यहाँ पर माँ का नाम पूछने की वजह कि एक छोटा सा हम डाइवर्ट लेके फिर वापस आएंगे सब्जेक्ट पे, ये लोग जिन शयातीन से सहारा लेते हैं उनसे मदद और उनसे अमलियात करने के लिए अपने शयातीन को मुवक्किल कहते हैं। मुवक्किल का लफ्ज़ थोड़ा सा एक्सेप्टेबल रहता लोगों को, अगर बोले मेरे पास शैतान है बोले तो कोई भी नहीं आता। इसलिए आमिल, मुवक्किल, ये थोड़ा सा एक बड़ा पर्दा है, ये पर्दे को फाश करना ज़रूरी है। सच्चाई ये है कि ये जादूगर है और ये शयातीन है, हकीकी नाम दे दिए तो शरीयत से पहचाने जाते हैं। अब ये शयातीन इनकी खिदमत में हाज़िर क्यों हुए, क्यों वो आपकी खिदमत में नहीं आए, आपको पे सर्विस नहीं दे रहे हैं, क्योंकि ये जादूगर या साहिर, साहिर अरबी ज़बान में बोलते जादूगर कुछ, ये डील करता है इनके बड़े अकाबिर से, शयातीन के मुख्तलिफ मुकामात पे उनके अलाकात हैं, मुख्तलिफ इलाक़ों से, अलग सिटी जैसा शहर, हर एक अपने अपने ताल्लुका से रबता उसका नस्बत रहती है। जिन्नात के भी ज़मीन पर बहुत से इलाक़े हैं, हर इलाक़े के सरदारा और उनके बादशाह रहते, तो वहाँ पर ये जादूगर उन लोग का सब एजेंट बनने के लिए मेंबरशिप लेता है। मेंबरशिप लेने के लिए कुफरी अमाल पेश करना चाहता है पहले कि देखो
मैं तुम्हारे जैसा ही हूँ, तुम्हारे ईमान और ख्यालात का हूँ। अब वो जिनों का बड़ा सरदार इनको मानने के लिए इसके ऊपर चंद शरायत आयद करता, ये तुम पूरा करे और इस हालत में रहे जब तुम्हारे को हमारे साथियाँ काम आ सकते हैं, कि तुम्हारा खुलूस वफादारी हमारे कुफर और शिर्क से जुड़ा गया। तो क्या करने देते मालूम बात जादूगरों को, 40 दिन तक बोलते हैं कि तुम लोगों से छोड़कर किसी जंगल या समंदर या पहाड़ी इलाके में वहीं रहे और कुरान की तौहीन करना, यानी कि गंदगी गलाजत करे तो कुरान से पोछा कर लो, गंदा खून लाकर कुरान के आयतें लिखो, अल्लाह के कलाम की तौहीन करते हुए कुरान को चप्पल की तरह बनाकर गंदगी घोरियों पे चलो, गंदे हरकतें जिना जानवरों के साथ क्या करो, नापाकी की हालत इख्तियार रखो, ये सारे चीज़ा शयातीन के ऑर्डर्स हैं ताकि ये अल्लाह के साथ बगावत और कुफर सराहत ऐलान करता है। जब जाके इनकी 40 दिन की मुद्दत के बाद या कुछ से कम या ज़्यादा जो भी है वो लोग मुतमईन हुए कि हमारा एजेंट काफिर हो चुका है और हमारा साथ देने के लिए तैयार है, जब जाके वहाँ का सरदार इनको छोटे मोटे अपने शयातीन को भेजता है, जाओ ये भी हमारी सर्विस कर रहा है, मामला शिर्क की तरफ ले जाने के लिए इनके एजेंट हैं। अब वाकया एक हुआ है कि ये जिन और शयातीन जब इनका साथ देते हैं तो ये लोग ऑपरेशन जो बैकडोर से करते हैं अंडर टेबल जो आपको नजर नहीं आता है वो क्या है। बाज़ लोग मोतकदीन इस हद तक पड़ जाते हैं उनके गोद में कि अरे भाई इतने अल्लाह वाले हैं, भाई जाते पूरा बोल दिए, मैं अभी कुछ बोला ही नहीं, मेरा नाम कहाँ से आया, मेरा क्या है, कितना है, मेरे पैकेट में पर्स में कितने, क्या क्या बोल दिए। तो ये साहब बेचारे जो ऐसे लोग कमज़ोर अकीदा कमज़ोर ईमान वाले जब ऐसों के पास जाते और उनसे अपनी हिस्ट्री बैकग्राउंड सुन लेते तो इनके दिल में खौफ तारी आती कि मेरे खाते में बहुत बुराइयाँ भी गलत कामा भी है, इनको मालूम है बदनाम कर देंगे तो उनके गोद में गुलाम कर लेते कि इन अल्लाह वाले हैं, पहचान लेते मेरा पूरा राज इनके पास है तो उनकी तस्लीम कर लेते कि यही मास्टर है मेरा, इनसे बढ़ के कोई मेरे उस्तादी नहीं। तो शिर्क और कुफर को अपनाने के लिए ये वाकया कैसा होता है, ये वाकया ऐसा होता है इमाम अहमद बिन हंबल मदीना में जब उनके ज़माने में हदीस की तालीम देते थे तो इमाम अहमद के ज़माने में एक शख्स आया मदीना में और महल्ले में एक हलचल मच गई। वो आदमी क्या कर रहा है कि कोई भी शख्स मदीना का बच्चा रहो बड़ा रहो छोटा रहो, आप मुट्ठी में दाल के दाने रखो, आप कंकर के दाने रखो, कोई से भी दाने कितने हैं आप बन मुट्ठी लाओ, उन्हें बोल देता आपके हाथ में 100 है, 80 है, 50 है, 15 है, तो एक नंबर भी गलत नहीं मारा होगा। सब परेशान, सबके होश उड़ गए कि आदमी को इतना बड़ा इल्म। तो इमाम अहमद बिन हंबल के पास आकर बोले कि ये इमाम मदीना में एक शख्स ऐसा करिश्मा दिखा रहा है जो सब हैरत अंगेज है, तो ये आलिम दीन है। तो कहने लगे चलो हम भी देख लेंगे उसका माजरा क्या है। तो इमाम अहमद अपने मुट्ठी में कुछ कंकर पत्थर लेकर गए और उसके पास ठहर कर बोले चलो आप इतों के बताए आज सुबह से, ज़रा ये तो बता दीजिए कितने हैं। तो वो नीचे ऊपर यहाँ वहाँ घूर कर कर बोला नहीं ये नहीं बोल सकते। वाह, बोलती बंद, इल्म वालों से इसलिए रुजू करो, इल्म वाले आप लोग को रहनुमाई करते सही। तो इमाम अहमद उस वक्त सब के सामने उसका राज फाश करके बोले कि आप लोग को मालूम नहीं कि शयातीन के पार्टनर्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के मुताबिक ليس احد منكم الا ومعه شيطان, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تم میں سے کوئی نہیں مگر اس کے ساتھ ایک قرین جڑوا شیطان ساتھ میں رہتا ہے آپ کے ہمیشہ کے لیے, اور جب آپ لوگ اس کے پاس جانے سے پہلے اپنی چیز گن کے کاؤنٹ کر کے جاتے تھے تو تمہارا شیطان بھی گن لیتا تھا, تمہارا شیطان اس کے شیطان کو اطلاع دیتا, اس کا شیطان اس کو بتا دیتا تھا, میں جب مٹھی لیا میں خود نہیں گنا, میرے کو معلوم نہیں میرے شیطان کو کہاں سے معلوم ہوگا اس کو کہاں سے معلوم, समझे ना मामला।
शयातीन की लिंक को कट करना है तो दीन का इल्म और ईमान का तक़वा अल्लाह ताला से सच्चे ईमान वाले बनो और इल्म वालों से अपने आप को रुजू करो। तो मामला वहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो गई कि ये लोग शयातीन का सहारा लेकर आपकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन लेके आपको बड़ा अपने आप को अल्लाह वाले दिखाते हैं। और माँ का नाम क्यों पूछते हैं, अब अपने सब्जेक्ट पे आया था। माँ का नाम इसलिए पूछते हैं क्योंकि वो जो बंदे नमाज तौहीद पे है, ईमान वाले हैं, इन लोग के ऊपर अपने शैतान को मुसल्लत करके उनसे हासिल नहीं कर सकता इतना आसानी से। तो उसको पहली स्टेप क्या करना चाहिए कि आपको अल्लाह की रहमत से निकाल कर अल्लाह ताला की लानत में उतार दें। रहमत से निकल गए तो शयातीन मुसल्लत होते हैं, क्योंकि कुरान मजीद की आयत के मुताबिक وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ وَسَاءَ قَرِينًا, और जो कोई रहमान की जिक्र और बंदगी से गाफिल और दूर हो जाता है तो हम उसके लिए एक शैतान को मुसल्लत करते हैं और उसका साथी बन जाता है और सबसे बदतरीन साथी। ये कुरान की आयत है। तो वो लोग जब अपनी इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए अपना शैतान आप पर मुसल्लत नहीं कर सक रहे हैं, आप फजर की नमाज़ जमात से पढ़े, आप अज़कार पढ़े हुए हैं, चौथा कलमा पढ़े हुए हैं, मुख्तलिफ चीज़ों से आपको प्रोटेक्शन ईमान है, सबसे पहली सीढ़ी इस ईमान वाले को ईमान से निकालकर बेईमान करना। तो आप बोलेंगे मुझ साहब तो फिर माँ के नाम लेने से बेईमान कैसा होता है इंसान। यहाँ पर दूसरी हदीथ आ रही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में इरशाद फरमाए लअनल्लाहु मन लअना वालिदैह, अल्लाह की लानत है उस शख्स पर, यानी कि रहमत से बाहर फेंका जाए जिसने अपने वालदेन की लानतान किया, अपने वालदेन को बुरा भला कहा। इस तरीके से अभी भी अपन पॉइंट पे नहीं पहुंचे, अब समझने के लिए थोड़ा सा और जूम करीब करेंगे। आपको जब वो नाम पूछता है आप बोलते हैं फलान फलान किसके बेटे, तो आप बोलते हैं वालिद का नाम बोलते हैं, तो उन्हें बोलता नहीं नहीं वालिद का नाम नहीं, माँ का नाम बोलते हैं। व्हाट इज़ द मैसेज, क्या है इसके पीछे राज, कि उन्हें आपसे इकरार ले रहा है कि आप माँ के पेट से निकले, अम्मा कन्फर्म है, बाप कौन है कि? इसमें माँ की गाली बाप की गाली है, या मैं हराम की औलाद हूँ इकरार करता। कितना मोहलिक मामला है ये, आप माँ पे तोहमत लगाते हैं अपनी माँ पे, वो कहता है आपके बाप का इकरार मैं नहीं करता हूँ आपसे, आप अपने माँ के पेट से निकले माँ का नाम बोलो, अब बाप कौन है कि? इंसान अगर अपने आप को कह दे मैं हराम का औलाद हूँ, नऊज़ु बिल्लाह, इतनी बड़ी गाली माँ बाप को देकर इसकी कोई रहमत के लायक है? यहीं पर पहला झटका आता है कि माँ का नाम पूछने से आपको अल्लाह की लानत में लाने। और कितने हमारे भाइयाँ बहना हैं आजकल फ़ोन करते ही हमारा नाम हमारी माँ का नाम, अरे भाई किसको बात कर रहे हैं, किससे पूछ रहे हैं, किसके सामने? तो ऐसे जाहिलों को बहुत सिखाना पड़ता है कि तुम अपनी तौहीन और अल्लाह की लानत अपने हाथों से सर पे मत लाइए। तो जब इंसान अपने माँ की वल्दियत का इकरार कर रहा, बाप का इनकार कर रहा है तो ये लानत पड़ जाती है। जब ये शयातीन मुसल्लत होकर आपसे भी हावी होकर आपसे इस्तेहसाल करते हैं आपके खबर, बहुत डेंजर चीज़ है। चलें फिर ये एक पहचान हो गई कि ये ईमान वाला नहीं, माँ का नाम पूछता है तो शिरकी शयातीन का सहारा लेता। दूसरा कि लोग के पास कुछ चीज़ों की तलब होती है, यानी कि इंसान के कपड़े, पहना हुआ कपड़ा या जोड़ा या शूज़, बाज़ लोगों के ये चीज़ें ही चुराए जाते हैं, कभी औरतों के बुरख़े, ओढ़नियाँ, फलान चप्पल जूता, कुछ ऐसे चीज़ें, या बाल या नाखून तलब करते हैं। क्यों तलब करते हैं ये चीज़ें? क्योंकि अल्लाह ताला कुदरतन हर इंसान को जैसा अपने फिंगर प्रिंट्स, आई प्रिंट्स अलग रखा है, उस तरीके से अल्लाह ताला हर इंसान की बदन की स्मेल अलग रखा है। अब ये जादूगर जब अपने शयातीन को मुसल्लत करना चाहता है आप पर, तो वो आपके मोबाइल नंबर या घर के पते पे या पोस्ट एड्रेस या जीमेल पे नहीं, उसको माँ का नाम चाहिए और उसको आपकी कोई स्मेल वाली चीज़ अगर मिल जाए तो बहुत बड़ी चीज़ हासिल हुई है, क्योंकि शयातीन को इसी के ऊपर एड्रेस दिया जाता। जैसा कि कुत्तों में सूंघने की बहुत
बड़ी परख तेज़ी की रहती है, उस तरीके से जिन्नात में भी सूंघने का पावर बहुत तेज़ी से है। ज़मीन पे कौन से भी कोने में है, सूंघा दो पहुँच जाता है। जिसको मालूम नहीं ये इल्म उसका है। तो यहाँ पर बुनियादी चीज़ जो आप और हमारे नॉलेज में इल्म में रहना चाहिए कि लोग ये चीज़ें लेकर इसके ऊपर अपने शयातीन को मुसल्लत करके, ये गड़क जो गड़क बोलते हैं ना, ये क्या है, ये आपका कुछ कपड़ा पहना हुआ या आपके कुछ बाल या नाखून जो उसको लेकर वो शयातीन से बांध देते हैं, इसको कहीं कब्रिस्तान में, कभी मसानगट्टियों में, कभी फलान जगह में दफन करते हैं ताकि कोई उस ईटी को नहीं खोलना, ज़िंदगी भर ये शैतान उनके साथ बांधा हुआ रहे। और इसकी दलील बुखारी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो मामला हुआ था सहर का, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में जिक्र करे हैं और आयशा की रिवायत भी है, सही बुखारी में है, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा लग रहा था कि मैं कुछ करा, हालांकि वो नहीं कर रहे थे मगर उनके जहन में ऐसा हो रहा था। और ये सहर जादू करने वाला एक यहूदी था और उसकी बेटियाँ थी, और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंगों के कुछ बाल थे उसके ऊपर वो बांध कर एक बेर दरवान, बौड़ी का नाम है दरवान, वहाँ पर गड़प की गई थी। और ये एक चीज़ है इसमें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये चीज़ हुई थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेहत आफियत एक दिन एक रात में नहीं हासिल कर सके। लोग जो बेचैन होते कि नहीं, झटपट में उनके पास एक मिनट में काम कर देते, एक शिफा किसी की बाप की जगह नहीं, याद रखना अल्लाह ताला सिर्फ शिफा देने वाला। ये लोग जो झूठे बकवास के बातें ये करते हैं नऊज़ुबिल्लाह, और इसमें अल्लाह के ऊपर जुरतमंदी करके 10 मिनट में हम काम करके बताते हैं, अल्लाहु मुस्तआन। ये जो भी दावा करता है गैब की चीज़ या अल्लाह की खसूसियत की चीज़, ये सबसे बड़ा झूठा अफवाह है। ऐसों से बचना, ऐसों से आगाह करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अली बिन अबी तालिब और दूसरे सहाबी को भेज कर वहाँ से निकलवाए, क्योंकि कई महीने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा को फरमाए, या आयशा इन्नल्लाह क़द अफ्तानी फ़ी मा इस्तफ़तैती, मैं जिस मामले के लिए दिन रात दुआ कर रहा था अल्लाह ताला ने अब मेरी शिफायाबी आसान कर दिया है। बहरहाल वो तफसीली लंबी है, हम अब जा रहे हैं कि जादूगरों की उसी चीज़ों की ज़रूरत और तलब होती है। ये दूसरी निशानी आपके सामने आ गई, माँ का नाम और कोई इंसान का लिबास, कपड़ा, बाल, नाखून, जो भी चीज़ है। नंबर 3, ये शख्स आपको नमाजों का, कुरान का हिदायत देने वाला नहीं मिलेगा ज़्यादा। बज़ाहिर ऊपर से कुछ बोलेंगा मगर वो नाके बराबर, और इसके पास ख़ुद एक ऐसी तरतीब देता है जिसमें आप अल्लाह से ही कट जाए। यानी कि आपको बोलता, देखो ये इलाज में सख्त परहेज है, 1 हफ्ते तक पानी नहीं नहाना, पानी को हाथ नहीं लगाना, क्या है यानी कि वजू ना, वसूल ना, कुछ ना नमाज, तो फिर कैसा ज़िंदगी इंसान होता है। तो अल्लाह से दूर करने के रास्ते एक इनडायरेक्ट तरीक़े से इंसान को धोखा देकर दूर करते हैं। फिर इन लोगों के पास अक्सर बेशतर अपने जाहिल और बिदाती वजीफ़े मिलेंगे, फ़लाँ वजीफ़ा इत्तेबार पढ़ लो हो जाता, फ़लाँ जिक्र अल्लाह का ये नाम इत्तलाक बार पढ़ लो। सवाल ये है, قل أنتم أعلم أم الله, क्या तुम ज़्यादा इल्म रखते हैं कि अल्लाह ताला जो हमको हुक्म दिया शरीयत में। और ये एक चीज़ है जो मैं देखा हूँ अक्सर मसाजिद में और मुसलमानों के माशरे में, के इनफिरादी ज़िक्र, इनफिरादी ज़िक्र मतलब अल्लाह का एक सिंगुलर नेम को रिपीट करते रहना, या समदु या समदु या समदु या वदुदु या वदुदु या लतीफ़ु। कितने ऐसे लोग हैं जो ऐसे वजीफ़ों पे आज जुड़े हुए बड़े हुए हैं, और ये कोई वजीफ़ा ही नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं आपको सवाल करता हूँ, आपका नाम बिलमिसाल अहमद है, अगर कोई आपको पुकार रहा है, कह रहा है अहमद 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 अहमद, अरे भाई कुछ तो बोल, अहमद अहमद लाखों बार रट रहा, सुनने वाला खुद शर्मिंदा होता है, भाई ये बकवास कर रहा है, इसको कुछ बोलना नहीं आ रहा, इसके पीछे टाइम खराब मत करो, चले जाओ।
अल्लाह ताला के 99 नाम और उससे ज्यादा जो नाम है अल्लाह के, कुरान मजीद में क्या फरमाए, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, अल्लाह के अस्माए हुस्ना है, फदउहू बिहा, दुआ करो उससे मांगो। अगर सिंगुलर नेम पुकारते जा रहे हैं आप, कुछ मांग रहे नहीं, कुछ कर रहे नहीं, तो ये जिक्र भी नहीं है ना कोई, इसको अज़कार में काउंट किया जाता है, क्योंकि आप अल्लाह ताला का हुक्म आया कि अल्लाह के अस्माए हुस्ना है, उस अस्माए हुस्ना से अल्लाह से दुआ मांगा करो, ऐ रहमान तू मुझ पर रहम फरमा, ऐ तवाब मेरा तौबा कबूल कर दे, ऐ गफ्फार मेरी मग़फ़िरत कर दे, इस तरीके से मांगा जाता है। सिंगुलर नेम का ये बिदात और खुराफात में आता है, ना कोई ऐसा जिक्र है। फिर तीसरी चौथी चीज़ आप देख सकते हैं कि लोग एक कुफरी और शिर्क के तरफ करने का मामला आपके सामने पेश आते हैं, अरे भाई इनको बड़े शयातीन के असरात लपेट में ले लिए, जान का धोखा है, इनको 7 दिन उतारा करना पड़ता। उतारा क्या मतलब? उतारा, उतारा मतलब एक काला बकरा लाओ, एक काली मुर्गी लाओ, काला मुर्गा लाओ, फलान लाओ। क्या करते इसको, इसको काट के ये मुर्गी इनके ऊपर वारते और ये खून से उनको लगाते, तो ये उतारा होता है। ये ऑपरेशन क्या है? ये सरासर कुफर और शिर्क है। क्यों? कुरान की दलील ले लीजिए आप। अल्लाह ताला फरमाए, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हार। अल्लाह ही के लिए नमाज पढ़ो, किसी और के लिए नहीं पढ़ सकते, ना किसी के सामने रुकू सजदा कर सकते। उसी तरीके से नमाज जैसा सिर्फ अल्लाह का हक है, वन्हार कुर्बानी, जो चीज़ काटे जाती वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के नाम से देना चाहिए, किसी और के नाम से नहीं। तो ये लोग क्या करते हैं अपने ऑपरेशन में, जिसको उतारा करना है वो बदन पे जो शैतान आंग पे जिन आ चुका है, सवार हो चुका है, उसकी रजामंदी करने के लिए उसको बड़ा मुकाम चढ़ा करके, उसको दूल्हा बनाकर बल्कि रब बनाकर कहते हैं कि देखो भाई ये अल्लाह को देने वाली चीज़ है, हम आपको खुदा की सीट पे बिठा दिया और क्या चाहते। उतारा बड़ा कुफर है। वही चीज़ तो कि अल्लाह के नाम से होना चाहिए, नहीं हम आपके नाम से काट के आपके लिए दे रहे हैं। नतीजा क्या है? ना ईमान बाकी रहा, ना तौहीद बाकी रही, गारत हो गई दुनिया आखिरत। तो मामला ये लोग उतारे का जो इस्तेमाल करते हैं, ये इसलिए करते हैं ताकि कुफर और शिर्क पढ़ते रहे। और ये शयातीन जब मुसल्लत होते हैं इस तरीके से, ये याद रखिए जिंदगी भर कभी छोड़ते नहीं, क्योंकि आपके साथ ऐसे हालात पेश व रफ्त करेंगे ताकि आप यही जादूगर के पास जाएंगे, इन्हें आपका शिर्क रिन्यू करके आपको जहन्नमी बनाकर कन्फर्म कर दो, वो एजेंट का काम है। तो ये उतारे का मामला हो गया। फिर आप उनकी पहचान में ये भी देख सकते हैं कि ये लोग रमज़ान में अपने आप के बाज़ारों को बंद कर देते हैं। रमज़ान में क्यों बंद करते हैं? लोग समझ रहे हैं अल्लाह वाले कितनी बड़ी बात करने जाते थे, मगर उस वक्त वो लोग अपने शयातीन से, बड़े शयातीन से अपना डील रिन्यू करने जाते हैं, मगर उस वक्त वो लोग के हाथ को भी नहीं लगते हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताए कि रमज़ान में अल्लाह सुब्हान तआला शयातीन को क़ैद कर देता है। तो जब क़ैद कर देता है तो होता क्या होता कि इनके चमचागिरी करने वाले जो छोटे मोटे शयातीन थे, इनके खिलाफ वर्जी करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि इनके शयातीन बड़े क़ैद में हैं, तो कोई ये छोटों को सुधार नहीं सकता, तो ये जादूगर की बेइज्जती कर दिए तो भी इन्हें कुछ उनके ऊपर दबाव नहीं डाल सकता। तो इसलिए इज्जत बचना बोलकर ये रमज़ान में कारोबार बंद करो, हमारे बड़े लीडर ना जो इनको कंट्रोल करते हैं वो लोग हाथ में नहीं है, क़ैद में। फिर इनकी निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि ये लोग बुराई और शिर्क को बहुत आसानी से, ये तावीज़ मिल लो, ये डोरी बन लो, वो फलान बाबा के दरगाह पे जाकर एक बकरे काट के तवाफ़ करके उनसे मांगो, वहाँ सजदे करो, ये तो आम तौर से आपको मालूम है कि ये सारे कुफर हैं और ये लोग कुफर के एजेंट, और वो दरवाज़ा खोलकर आपको जहन्नुम में ढकलना चाहते हैं। तो ये एक जनरली चीज़ है जो इनकी पहचान में होती है। उसके मुकाबले इलाज शरीयत, शरीयत में जो है इलाज रुकिया शरईया, रुकिया
कोई ख़ास शख्स का नाम नहीं, जैसा कि रुकैया बोलते हैं बाज़ लोग। रुकैया नबी की बेटी का नाम था जो रिज़वान की बीवी भी थी रज़ियल्लाहु अन्हु, मगर ये रुकैया कहते हैं। रुकैया, रुकैया कलेक्शन है। जैसा अगर एक इंसान को बोले भाई मैं अभी वज़ू करा, तो आपको समझ में आता कि ये शख्स हाँ कुल्ली करके मुंह नाक साफ करके चेहरा धो के जैसा वज़ू की तरतीब है, तो वज़ू बोलते ही समझ में आता है कि क्या नीचे आ रहा है। रुकैया हर वो दुआएं जो शरीयत में सुन्नत में साबित है या अल्लाह के कलाम के आयात है जो इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाते हैं शरीयत की इजाज़त जिसमें दी गई। इसकी दलील आयत नंबर 28 सूरह क़यामा, अल्लाह ताला फरमाए हत्ता इदा बलगत तराक़ी, जब जान हलक तक आ जाती है, वकील मन राक, कौन राकी है जो इसको पढ़ के बचा सकता है। तो अहले इल्म ये आयत से लिए हैं कि अगर इंसान की जान को बचाने के लिए सबसे करीबी इंसान हो सकता है वो सही रुकिया इल्म शरीय रखने वाला हो सकता है, डॉक्टर भी नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला करीबी का रिश्ता बता कि अगर कोई जान बचा सकता है आखिरी मोमेंट में इसकी भी। वकील मन राक, कौन राकी है जिसको बचा सकता है। وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ, यकीन हो चुका है अब जुदा होना है यहाँ से। खैर, तो रुकिया हर इंसान के पास अगर इल्म थोड़ा सा शरीई इल्म हासिल करे और उसके बारे में उलमा से रहनुमाई ले, तो शायद बहुत से मसाइल अपने घर में खुद अपने इलाज कर सकते, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मगर अफसोस हमारी कमी इल्मी का, तजुर्बे की किल्लत का, आसपास के माहौल की गुमराहियों का ज़्यादा वज़न दबाव होने से हम वक्त फुर्सत नहीं निकाल सके दरियाफ्त और तहकीक करने के लिए, जिसके नतीजे में कई लोग गलत शिकारों बन चुके हैं और ईमान की ख़राबी में पड़ चुके हैं। बहुत से केसेस आते हैं, लोग बोलते हैं शेख साहब आप जितनी चीज़ें हमको बयान में सुनाएं यकीन मानो हमसे ये चीज़ हुई है, क्या कर दें, तौबा कर। मगर उसके बावजूद वो लोग सेहतमंद अच्छे थे, जैसा वो जादूगर के पास जाके आए उन्हें बंदिश फलान की दिया फलान चीज़ करा, यकीन मानो जब से वो लोग के तबीयत और ख़राब हो गए और हालत बिगड़ते गए और वो ब्लैक मेली करते हुए तुम लोग मेरे पास नहीं आएंगे, तुम्हारे जान का धोखा है, कोई मरने वाला है फलान, हालत बेहाल हो गई, कई लोग इज्जत चले गए, घर बिक गए, ना जाने क्या क्या चीज़ें, यकीन मानिए दिल को और दिमाग को तकलीफ़ होती, अल्लाह से गुनाह का डर होता है कि कहाँ हम ये इल्म छुपाने से तो नहीं हुआ ऐसा, हम खुद मालूम रख के हम लोगों को अवेयरनेस शुरू लाने के लिए या हम इंतज़ाम करके कुछ ऐसे प्रोग्राम को शाये किरदा कर सकते हैं, हमको मालूम है दूसरों को इत्तला तो दे सकते बचाने के लिए, गड्ढे में गिरने के बाद कोई बचता कोई नहीं बचता। इसलिए ये चीज़ को आपको मालूम होना चाहिए कि ये शहर सबसे बड़ा मोहलिक फितना जो आज के दौर में जो शिर्क को लेकर फैलाता है और कुफर तक पहुंचा देता है। क्यों? क्योंकि हालात में कंट्रोल पेशर नहीं रहता, वो शयातीन के असरात रहो जादू रहो मुख्तलिफ चीज़ें रहो, वो चीज़ इंसान को हद से ज़्यादा बाहर कर देती है कि सुकून से। अब आप देखते हैं एक शख्स घर का बच्चा या बच्ची या घर का आदमी चीख चिल्ला रहा पटक ले रहा मार ले रहा, दिमागी हालत सुकून पर नहीं है, तो सबका सुकून बर्खास्त। अब टेम्पररी कुछ भी करो बहरहाल इनको काबू में लाओ इनको कुछ भी करो, तो उस वक्त शैतान फौरन शिर्क और कुफर के रास्ते की तरफ लेकर जाता, किसको भी फ़ोन कर लिया किसके पास भी लेकर चले गए, चाहे वो अम्मा का नाम पूछो नानी का नाम पूछो बहरहाल कुछ करो। ये जल्दबाजी नहीं होना चाहिए, मरेंगे मगर ईमान पर ही मरेंगे, इलाज नहीं हुआ तो नहीं हुआ मगर ईमान तो बाकी है। ये बहुत बड़ी चीज़ है जो आज उम्मत को एहसास और शऊर बेदार करना लाजिम और ज़रूरी है। अब हम जादू के सिम्टम्स बताएंगे जो ये पूरे एक सा हुए तो हो सकता है कि जादू है, और जादू है तो भी ऐसा नहीं है कि एंड ऑफ द लाइफ जादू है तो इसका मतलब ये है कि मैं मर गया मेरे वो हो गया। लोग जादू का तसव्वुर में हद से ज़्यादा बढ़ावा दे दिए हैं। हाँ,
कुछ ख़तरनाक चीज़ रहती है जादू में भी, नजर बद में भी, मगर इस हद तक ईमान वाला ना उम्मीद और डर खौफ से एकदम पैनिक हो जाए, ये नहीं होना चाहिए। यानी कि मिसाल के तौर पर आपको सर्दी ज़ुकाम हुई है, आप सर्दी ज़ुकाम से जी रहे हैं मगर आप कैंसर के डर से जी रहे हैं कि मेरे को सर्दी ज़ुकाम है, मेरे को कैंसर हो गया, ये डर आपको हलाक करने के लिए काफ़ी है। हालांकि मामला सर्दी ज़ुकाम है, कैंसर नहीं है, मगर कैंसर का शोर और एहसास और डर आपको जीना हराम कर देता। जादू असरा मुख्तलिफ चीज़ें भी आए तो हम डरने वाली उम्मत नहीं है, हम वो उम्मत है जो सुभान रब्बिल अज़ीम पढ़ती है, अल्लाह तू मेरा रब्बे अज़ीम है, ग्रेट है। जादू शयातिन की ग्रेटनेस नहीं चलती हमारे साथ, चितपट हमारा ही होता, मगर अल्लाह की साथदारी पे भरोसा, यकीन, तौहीद का तवक्कुल सच्चा होना चाहिए। तो यहाँ पर किसी को ये सिम्टम्स भी अगर मौजूद है तो पैनिक और डर खौफ लेने की ज़रूरत नहीं, आप ख़ुद अपना इलाज बआसानी कर सकते हैं और अल्लाह ताला उसके भी रास्ते बताया है। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे अगर वक्त हो तो उसमें भी कुछ जिक्र कर देंगे। सबसे पहली चीज़, इंसान को तबीयत में उसका नेचर जो है ना, उस नेचर से हटकर कुछ और मामलात आ जाते हैं, यानी कि वो ठंडे खुश नर्म मिजाज का इंसान है, अचानक आप देखते हैं तबीयत में बौरान, छिड़छिड़ापन, फिर बिना वजह छोटी बात पे भी गुस्सा तेज़ी, और उसके साथ साथ रातों की नींद चैन ख़त्म हो जाती, बेचैनी घबराहट होती, कभी नींद लगी तो डरोनी ख्वाबें आना, नींद में चमक के झपक के उठ जाना, तबीयत में एक नेगेटिव थिंकिंग, नेगेटिव थॉट मतलब अब मेरे को ऐसा होगा तो क्या होगा, ऐसा हुआ तो क्या होगा, ये नुकसान हुआ तो क्या होगा, यानी कि नेगेटिव वसवसे और गलत ख्यालात इस हद तक आ जाते हैं जो उसको नाउम्मीद करने की कोशिश करती है। फिर इसके साथ साथ सिम्टम्स में होता है, बाज़ लोग को आधे सर का दर्द होता है, बाज़ लोग को पूरे सर का दर्द रहता है, और कमर में दर्द और जिस्मानी कमज़ोरी, सुस्ती, थकन हद से ज़्यादा आ जाती है, नमाज़ों से काहली और दूरी शुरू हो जाती है, कुरान से उतना लगाव नहीं रहता है, अकेलापन ज़्यादा पसंद करना शुरू होता है। इसमें मिक्स है, यानी कि जादू, नज़र, असरात, ये तीनों चीज़ें भी कभी आए तो ये सारे सिम्टम्स इंसान के साथ जुड़ सकते, हो सकते। तो इसमें खौफ डरने का मामला नहीं, सिर्फ एक इंसान अपने आप को अल्लाह के कलाम के सामने जब ठहरता है, ये सबसे बड़ी अलामत है कि मुमिन अपने दिल और अपने रब से जो मुलाकात पांच वक्त की नमाज में मौजूद होता है, ये कभी कमज़ोर और इसको हालात कभी हिला नहीं सकते। वो लोग जल्दी पैनिक डर खौफ में हो जाते हैं जो लोग अक्सर माशरे के अंदर देखते हैं कि कभी आपके अजीज़ रिश्तेदारों में जाके मिलते हैं, और ख़ास तौर से छोटे बच्चे जब बड़ों के साथ बैठते या उनके साथ बैठते, और औरत बेटियां भी कभी अपने बच्चियों के सर्कल में रातों में किस्से कहानियां जिक्र करते हैं, अरे वो बच्ची को ऐसा हुआ, उन्हें तो गायबी छोड़ गई, उन्हें तो मरीज गई, उसको जिस्म जल गया, उसको ऊपर से बिल्डिंग से कूद के मर गई, ये वाक़ात और ये पैनिक हालात को क्रिएट करके लोगों के सामने या भाइयों बहनों में या इस तरीके से पेश करना, ये बहुत गलत तरीक़ा है। क्यों? क्योंकि आप जिसका दिल ईमान से मुतमईन है उसको डर खौफ में बिठा दें। अब बाज़ बच्चे भी, बड़े भी, बाज़ औरतें भी ये रातों में अंधेरे में कभी बैठ के किस्से कहानियाँ यहाँ वहाँ बोलिए, रात में ज़रूरत को जाना है तो बाज़ वालों को उठा के लेकर जाते हैं, ठहरो भाई हमाम के अटैक का शैतान बहुत रहते, मेरे को कुछ दिख रहा, कुछ भी होने दो, जहन दिमाग उसको बिठाया गया कि शयातीन ऐसा कर सकते, वो कर सकते, अरे भाई उनके औकात क्या है, ईमान वाले हैं तो आपको अल्लाह की हिफाजत है, अल्लाह के नबी के दुआएं आपके साथ है तो पढ़ रहे हैं, तो फिर आपको कौन अटैक कर सकता, मगर आप उसके ऊपर भरोसा एतमाद नहीं करिए, आपका फॉल्ट है। तो मामला इस्लाम प्रैक्टिकल दीन है, अमली दीन है, ऐसा नहीं कि फॉर्मेलिटीज़ को पढ़ लो, नमाज में आए तो खड़े कर कमर झुकाओ, घुटने टिकाओ, पेशानी घुसाओ, नीचे ज़मीन पे झुकाओ, आपका दिल क्यों नहीं झुका भाई,
दिल अल्लाह का बंदा नहीं है, उसको पहले झुकाना था। ये आज़ा तो झुक रही, मगर आपका दिल पहले झुकना जो अकड़ रहा है अल्लाह के हुक्म के आगे, अल्लाह की बंदगी के आगे, क्योंकि वो दिल धड़क रहा है अल्लाह के हुक्म से, आप उसको पंपिंग करते नहीं बैठे। तो कहने का मकसद यहाँ पर, जिन शयातीन का वजूद आना इंसानों के साथ मुकल्लफ है, अल्लाह ताला उनको भी जन्नत जहन्नम हिसाब सजा जजा रखा। और उसकी सबसे बड़ी दलील सूरह रहमान के अंदर आपको कितने मरतबा, फबिअय्यि आला रब्बिकुमा तुकद्दिबान, ये अरबी ज़बान की एक खासियत है। अरबी ज़बान में वाहिद ज़बान है जिसमें सीगे तस्निया है, यानी कि अगर एक को बात कर रही तो एक का मुखातिब होकर कहते हैं आप, और अगर एक से दो है तो प्लूरल से दे देते हैं आप लोग। अरबी ज़बान में एक का एक सीगा है, खिताब है, सेंटेंस यूज़ होता, और दो के लिए एक ख़ास सेंटेंस यूज़ होता, और तीन है उसके ऊपर है तो वो प्लूरल में जाता है। ये दो का क्या खिताब है, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا, तुम दोनों कौन से अल्लाह के रब के निशानियाँ तुम झूठ लाएंगे, किन किन निशानियों को तुम दोनों झूठ लाएंगे, तुम दोनों का मुखातब रब्बुकुमा, इसको बोलते हैं सीगे तथनी अरबी ज़बान। तो अल्लाह ताला मुखातब हो रहा है इंसान और जिन्नात से, और दोनों को कह रहा है तुम दोनों किन किन निशानियों को अल्लाह के झूठ लाएंगे, इनकार करेंगे। चले, तो ये सेंटेंस जब होते हैं बाज़ लोगों को कुछ चीज़ का मामला होता है। अब इसमें सबसे बड़ा फितना किधर होता है, जब इलाज के मामले में जाते हैं और मुआलिज इल्म वाला नहीं, आधा घड़ा हिल रहा है बोलते रहे, वो बहुत परेशानी का मामला होता है। राकी अगर आलिम नहीं तो बहुत ख़तरा है, फितना भी है। वो क्या है, वो ये है कि शयातीन का काम क्या है, अल्लाह ताला फरमाए कुरान मजीद में, इन्नमा युरीदु शैतान अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत वल बग़्ज़ा, अल्लाह ताला फरमाए कि शैतान चाहता है तुम्हारे आपसी ताल्लुकात में खलूस मोहब्बत को ख़त्म करके दुश्मनी और बुग़्ज़, एक दूसरे से नफ़रत की राहत कराहत, एक दूसरे से दूरी पैदा करना चाहता है शैतान, क्योंकि शैतान मोमिन दिलों को इत्तेफाक पे नहीं रखना चाहता। युरीद युक़िअ, ये फूट डालना चाहता है, बैनकुम अदावा दुश्मनी वल बग़्ज़ा बुग़्ज़, एक दूसरे से बुग़्ज़ रखना, नफ़रत रखना। तो यहाँ पर जो नुक्ता अजीब व गरीब देखने का है कि शख्स एक ख़ानदान में इफ़ेक्ट हुआ, उसका पूरा ख़ानदान जाता, वहाँ मुआलिज क्या कर रहे हैं, उनको बहुत फजूल खोज रहे थे, अब उन्हों पढ़ रही पढ़ के उठते चुने हाजिर होगा, ये कर रहा वो कर रहा वो तमाशे कर रहा, अब उसमें क्या लेते स्टेटमेंट मालूम, हाँ मैं चले जाता हूँ मगर उनको खोलो बोलो मैं उनके घर से आया, उनकी फुप्पू है, उनकी खाला है, उनका मामू है, उनका चिच्चा है, उनका भाई है, उनका दोस्त है, इतने नामा ले लेता है, पूरे जो इत्तेफाक इत्तेहाद पे थे इख्तिलाफ इंतशार से निकलते। अल्लाह के नबी की अगर हदीथ आप लोग को मालूम है तो ये तमाशा होने नहीं देते। क्या है हदीथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अबू हुरैरा की हदीथ है, सदक़का व हुवा कज़ूब, एक वाक़िया हुआ था अबू हुरैरा का, बैतुल माल की निगरानी और उसकी नाइट ड्यूटी कर रहे थे, तो शैतान एक इंसान के भेस में आकर उसमें से कुछ अनाज चुराया, तो अबू हुरैरा उसको रंगे हाथ पकड़े और बोले मैं तुझे कल नबी के सामने पेश करूँगा, तो कहा अरे मैं बूढ़ा आदमी हूँ मजबूरी में, हाँ मुझे माफ़ कर दो, तो अबू हुरैरा तरस खा के उनको छोड़ दिए, रिहा कर दिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे दिन अबू हुरैरा से पूछ रहे हैं, मा फ़अल असीरुक अल-बारिहा, आपका रात का कैदी क्या कहा आपसे, काला उन्हें बोला कि मजबूर बूढ़ा हजरत हाजत की वजह से मैंने चुराया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए खेदबक व सयाऊ, ये झूठा है फिर से आएगा। दूसरी रात अबू हुरैरा निगरानी कर रहे हैं, फिर से आया चुराया, फिर से उसको रंगे हाथ पकड़ के बोले अब तो तेरे को अल्लाह के नबी के पास पेशी नज़र नहीं रखे तक तुझको कैद कर कर,
तो कहा अबू हुरैरा, मेरे बाल बच्चे परेशान हो जाएंगे, मेरी ज़िंदगी तो क्या उन लोग की ज़िंदगी भी ख़तरे में नको डालो, माफ़ी बहरा आजीज़ी तुम अपनी वो करके अबू हुरैरा तरस खा के उसको छोड़ कर रिहा कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मा फ़अल असीर कल बार है अबू हुरैरा, अबू हुरैरा आपका कैदी क्या कहा? قال كذا وكذا ऐसा ऐसा बोला, قال كذا بكواس يعود, झूठा है फिर से आएगा। तीसरी रात अबू हुरैरा जब उसको रंगे हाथ पकड़े, बोले अब तो नहीं छूटेंगे, तो उन्हें बोला अबू हुरैरा क्या मैं आपको एक ऐसी चीज़ नहीं सिखाऊं, अगर आप हर रात में इस चीज़ को पढ़ लें आपके करीब कोई शैतान नज़दीक नहीं आएगा। तो अबू हुरैरा बोले वो क्या? बोले आयतुल कुर्सी पढ़ लो। तो अबू हुरैरा इस बात को छोड़ दिए। दूसरे दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नबी का सवाल आया, क्या कैदी किया आपके साथ? तो अबू हुरैरा बोले कि वो कहा कि मुझे एक चीज़ सिखाएंगे, अगर मैं पढ़ लूँ मेरे करीब कोई शैतान नहीं आएगा उस रात, आयतुल कुर्सी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाए? सादका का वह हुआ कदूब, ये बात तो सच कहा जबकि वो हमेशा का झूठा है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को हमेशा का झूठा बोल दिए, ये लोग जब इल्म नहीं रखते हैं और सबके सामने ये बोल दिया वो बोल दिया, उनका नाम ले लिया उनका नाम ले लिया, क्या तमाशे होते? भाइयों बहनों में एक रिश्ते में इत्तेफाक कहाँ रहेगा? तो शैतान का काम ये जाहिल जो रुकिया करम, अगर उसको इल्म नहीं है, उसको चाहिए था एक मरीज के साथ उसका महरम रहे बाकी के सब बाहर, और ये बातों को सुनने वालों को भी कह दे कि भाई ये झूठे बात हैं, ऐसा उनको सुनना ही नहीं चाहिए। ये मामला एक और गलत तसव्वुर लोगों के पास आ गया, वो लोग एक दूसरे को देख देख कर समझे कि इलाज ऐसा ही होता है, और बहुत लोगों के जहन में ये बैठा हुआ है, मगर इल्म वालों के पास नहीं रहता ये चीज़। वो क्या है कि अगर किसी जिन को शैतान को असरात को जादू को निकालना है, तो उसको हाजिर करना, खुबलाना, फिर उसको निकालना। ये कहाँ से उतारा गया हुक्म? बल्कि ये हुक्म, ये तरीक़ा कुरान और सुन्नत से टकराता है। उसको लाओ, हाजिर करो, उससे पूछताछ करो, उसको खुबलाओ, फिर उसको जाने का रास्ता निकालो। कहाँ से टकराता? देखिए, इसलिए बोलता हूँ, इल्म और गैर इल्म में बहुत फ़र्क होता है। इल्म की रोशनी में काम करो, सच्चा काम, पक्का काम होता, शरीयत कभी गलत नहीं हो सकती, इंसान गलत हो सकते। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाए और नबी सौ हदीफ़ में भी बताए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद में अल्लाह ताला क्या फरमाए? इन शैतान लकुम अदू मुबीन, सूरह बकरा में भी है कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। दूसरी आयत आई है कि रसूलुल्लाह अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान में फरमाए, इन शैतान लकुम अदू फत्तखिदूहु अदू, शैतान आपका दुश्मन है और ये हमेशा का दुश्मन रहेगा, तो इसके साथ रिश्ता दुश्मनी का रखिए। ठीक है, मालूम होगा दुश्मन और परमानेंट दुश्मन कुरान की आयत से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस क्या आई? ला ततमन्नौ लिक़ा अल अदू, दुश्मन की मुलाकात की तमन्ना हरगिज मत किया करो। हाँ, दुश्मन सामने आ गए, आमना सामना हुआ, वइज़ा बुलीतुम फ़स्बिरू, अगर टक्कर सामने आ गई अचानक तो सब्र से हिम्मत से काम लो, मगर तुम तमन्ना करना, उसको हाजिर करना और उससे खुबलाना और उसको करना, ये शरीयत से ज़रा भी ताल्लुक़ नहीं, बल्कि उसके खिलाफ है। ये जहन में रहना ज़रूरी है, क्योंकि उसके बाता फितना रहते हैं बाज़ जाहिलों को, और कई लोग वो फितने से ज़िंदगी भर नहीं जमते। मुझे कई फैमिलियाँ आए और बताए कि हम हमारे भाई से 20 साल से रिश्ता काटे हुए हैं, क्योंकि उनकी बीवी हमारे को बच्ची को कराए। ये सारा झूठ बकवास था, 20 साल का रिश्ता कट करने से क्या मिला? शैतान को खुशी मिली। कितने आज ऐसे रिश्ते टूटे हुए बिखरे हुए हैं सिर्फ ये नाकिस इल्म और जाहिलों के पास पहुंचने की वजह से। इसलिए ईमान वाले हमेशा कुरान सुन्नत का इल्म और नॉलेज और दलील को और तौहीद को सबसे सामने रखकर उसके ऊपर अपने मामलात और उमूर करते हैं। इसलिए अल्लाह ताला क्यों फरमाया कुरान मजीद में सूरह नहल में, फसअलू अहलज़्ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, कोई चीज़ की लाइलमी हो रही है तुमको, बौरान परेशान हो रहे हैं, तो आमिलों के लिए नहीं। अल्लाह ताला फरमाए दीन के इल्म वालों से जाओ, रहनुमाई लो, वो लोग आपको दरियाफ़ करके कुरान सुन्नत में क्या है वो बताएंगे, सही रास्ता सही तरीक़ा। तो ये सिम्टम्स थे, और अब ये वाक़यात कुछ छोटे मोटे याद दिलाना मुनासिब था। जादू के अकसाम बहुत से हैं,
जादू के बहुत से किस्म हैं। सबसे ज़्यादा फेमस जो ज़्यादा शाये किरदार जादू रहती है, शोहर बीवी में झगड़े और जुदाई डालने की जादू, जो अल्लाह ताला जिक्र किए हैं सूरह बकरा आयत नंबर 102 में, फयतअल्लमूना मिन्हुमा मा युफर्रिकूना बिही बैनल मरई व ज़ौजिही, शोहर और बीवी के दरमियान जुदाई और फूट डालने की कोशिश करते हैं। ऐसी किस्म की जादू से इसको कहते हैं सहर तफरीक, सेपरेशन करने वाली जादू। और ये सेपरेशन एक दिन एक रात में नहीं होता है, छोटी छोटी बात पे नातिफाखी, एक दूसरे की सूरत अच्छी नहीं दिखना, एक दूसरे की बात गलत अंदाज पे लेना, एक दूसरे के ऊपर भरोसा नहीं करना, एक दूसरे के ऊपर शक और डाउट जहन में बार बार लेते जाना, एक दूसरे से झट खफा होकर बार बार दूरी इख्तियार करना, एक दूसरे की सामना सामना में बैठना दिलगवारा नहीं करना, बहुत सी चीज़ें शोहर बीवी में होते हैं इस अलामत से, जिसकी वजह से खुशहाली ज़िंदगी बिखर जाती है। और शयातीन का ये काम क्यों ज़्यादा पसंदीदा है, टारगेट कहाँ है उनका, कि शोहर बीवी में जुदाई अगर आ गई ना, ये पूरे बच्चे शैतान का आसानी वाला बन जाता है। क्यों? जो निगरानी करने वाले माँ बाप, तरबियत देने वाले, बच्चों को नमाज कुरान की ज़िंदगी से जुड़ाने वाले, वो लोग खुद बिखरे हुए हैं, तो शैतान को आसानी वाला नहीं बना। तो यही चीज़ है, इसलिए शयातीन को यह अमल सबसे ज़्यादा है और यह किस्म तफरीक कहते हैं। दूसरी किस्म की जादू होती है इंसान को बीमारी पे डालने वाली जादू। बाज़ लोग इस तरीके से भी करते हैं कि किसी की खुशहाली या उनसे कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है तो उनको ही नुकसान पहुँचाएंगे। तो बाज़ सहर अलमर्द कहा जाता है, एक बीमारी ख़त्म नहीं होती, दूसरी होती, तीसरी ख़त्म नहीं होती, तीसरी आती, उसको दिखने को मेडिकल शेप दिखता मगर उसकी जड़ कुछ और रहती है, और उसके सिम्टम जो हम शुरू में जिक्र करें वैसे सिम्टम्स आते रहते हैं, और दवाइयों के बावजूद उसको फ़र्क ज़्यादा नहीं आता है इलाज। याद रखिए ये भी बात है, हम कभी भी कोई शख्स बीमार है, बुखार है, ये नहीं कि जाओ पहले पढ़ा लो, नहीं, जाओ पहले टेस्ट करो, वहाँ पर सब क्लियर है, ठीक है, आओ दुआ भी पढ़ा लो, दुआ का कोई साइड इफेक्ट नहीं, आप आराम से कर सकते हैं। और दुआ पढ़ने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा ही अपनाइए, हसन हुसैन को आप ही पढ़ के पूछते थे, अपने घर वालों को भी, आप भी अपने घर के अंदर ये चीज़ की आदत डालो, बच्चों को सिखाओ, माशाल्लाह से अल्लाह की हिफाजत बहुत आसानी से हो सकती है। आप जो चीज़ घर में पका सकते हो होटल से बार बार मंगाना बेवकूफ़ी है, और इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। आप अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वाले सच्चे बनो, और इल्म जितना नहीं है उसको हासिल कर लो, तजुर्बा नहीं इल्म वालों से पूछो, सही रहनुमाई करेंगे आपको इंशाल्लाह। फिर जादू के तीसरे किस्म में लोगों के दरमियान कारोबार, एक दुकान यहाँ खुलता उसके बाजू वैसी ही दुकान खुलती, अब इनका गिरा इनका गिरा के किच है, एक दूसरे के दरमियान बोल जो हसद कि भाई इनका कारोबार नहीं चलना, बल्कि इनकी दुकान पे इनके उस पे कुछ डाल दो, दुकान के सामने फलान चीज़ मिली, फलान चीज़ काट के फेंक दो, शयातीन को मुसल्लत करो, ऐसे काफिर लोगों के पास भी जाकर अपना ईमान ख़राब करके ताकि उसका गिरा कम जाए मेरा गिरा चले। ऐसे भी वाक़ात है जो लोग के कारोबार अच्छे चलते चलते अचानक वो लोग कारोबार को जाना ही घबराते हैं, तबीयत होती नहीं, उठने को तबीयत सुस्त हो जाती, कारोबार में गए तो मिसिंग, भूल जाना, नुकसान कर लेना, एक बोलने का एक बोल देना। और एक वाक़ा हमारे साहब का करीब में हुआ था, वो कहता है उसकी बड़ी होलसेल मार्केट है किसी अजला में, यहाँ नहीं है, तो कहता है इतना बड़ा शोरूम मेरा, पूरे बर्तन और घर के जितने भी चीज़ें हैं उस चीज़ का कारोबार, उन्हें बोलता मेरे पास गिरा करो उसका 1.5 से 2 लाख कम से कम काउंटर होता, और कुछ महीनों से उसको ऐसा हो गया 5 से 10-20 हज़ार बहुत हो रहे, 2 लाख की दर 20 हज़ार की दर। तो परेशानी में वो शख्स कहता है कि भाई क्या हो गया, समझ में नहीं आ रहा, कस्टमर आ रहे दुकान के सामने से चले जाने, तो वो शख्स को मालूम कर दिए तो किसी ने उनको बंदिश बोलकर कोई चीज़ दिया था, फिर उनका बाजू वाला कुछ करा बोलकर इन्हें बंदिश को गए, बंदिश उससे ज़्यादा लानत मारी इनके ऊपर, शुरू में अच्छा अच्छा दिखा, बाद में यही दुकान से वो शख्स बैठने को गवारा नहीं हो रहा, तो तबीयत वो नहीं हो रही। आपके कोई कस्टमर है भाई, हवा है, बुलाइए उसको, बाहर से बुलाएं, अच्छा
आके मिला करा, क्या है भाई आप हमेशा अपने दुकान को ले जाते थे माल यहाँ से, इतने दिन से क्यों नहीं आए? अरे नहीं साहब मैं आया मगर शटर बंद दिख रहा, मेरे अभी भी शटर बंद दिख रहा उसको, हालांकि दुकान खुली है। ये शख्स अंदर से देख रहा है, बाहर कस्टमर आ रहा, बाहर का बाहर चला जा रहा। तो ये बहुत से ऐसे यानी उमूर है जो ईमान अकीदा तौहीद अल्लाह का डर आखिरत का डर नहीं, ऐसी चीज़ों में दुनिया की खातिर कर लेते हैं, मगर ईमान वाले कभी गिव अप और नाउमीद नहीं होते। ईमान वाले अल्लाह से हमेशा सच्चा उम्मीद भरोसा और यकीन के साथ जीते हैं, कामयाब जीते हैं। ये और एक किस्म की जादू होती है जो रिश्तों में रुकावट डाले जाती है। बाज़ बच्चियाँ उनका रिश्ता किसी घर से आता है मगर बच्ची वाले दरियाफ्त करने पर मालूम होता है कि इनका बच्चा सही अखलाक का नहीं, कुछ काबिल नहीं, कोई काम वाल काज नहीं, बुरी सोहबत में है, तो बच्ची वाले इनकार कर देते। ये ख़ानदान को बहुत बड़ा अपनी इज्जत पे घर का ठेस लगा, बोलकर बोलते ठीक है हम देखेंगे तुम्हारी बच्ची कैसा उठती है। फिर जाकर अपना ईमान बेचकर किसी जादूगर किसी ये शिर्क कुफरियात करके वो चीज़ के ऊपर मुसल्लत कर लेते हैं ताकि इनका रिश्ता हमेशा के लिए ख़राब रहे। और रिश्ते की ख़राबियों में जो रिश्तों में लेट होते हैं उसके दो तीन असबाब और भी हैं, सिर्फ जादू नहीं बल्कि बाज़ लोग की नज़र भी लग जाती है। जो रिश्ता देखने आए पहले वाले नज़र लगा के गए तो ये चीज़ में भी रुकावट, बाज़ एक किस्म के असरात भी होते हैं वो भी रिश्तों में रुकावट। बहरहाल मुख्तलिफ असबाब है और मुख्तलिफ हालात है, उसका तवील वक्त लग जाता है। आखिरी दो तीन बातें हैं सहर के अंदर अकसाम में भी, ये भी है जो इंसान को औलाद देने वाले तो अल्लाह है मगर कुछ ऐसे हालात और पेश आए और मौजूद हैं जो मेडिकली हेल्थ इशू से दोनों मियाँ बीवी फिट और सेहतमंद हैं मगर हमल अगर हुआ तो साकित हो जाता, दो चार महीने तीन महीने नहीं होते। और बाज़ के तो केसेस ऐसे हैं जो 9-11 हमल हुए मगर अबॉर्शन हो गया डिलीवरी होने से पहले। क्यों? क्योंकि वो रहम पे एक जिन को मुसल्लत किया जाता जिसको कहते हैं सहर अल-उक्म यानी कि बांझ करने के लिए जादू की जाती है, ऐसे हालात भी होते हैं। और फिर जादू के किस्म में एक भी ऐसी भी है जिसको कहते हैं सहर अल-हवादिफ यानी कि इंसान को बौरान करने के लिए उसको कईयों आवाज़ें सुने आते हैं, जो आप बैठे हैं आपको सुने नहीं आते मगर उसको बहुत बड़ी आवाज़ें चीख पुकारा मुख्तलिफ चीज़ें, बस उसका दिमाग फटना बाकी रहता है। और ये चीज़ कम है यहाँ पर मगर है ये वाक़ात कि मुख्तलिफ जगहों की आवाज़ें और लोगों में गुफ्तगू कर रहे हैं मेरे बारे में वो कर रहे हैं, ये एक फोबिया भी बाज़ लोगों को बढ़ जाता है। तो ये भी एक किस्म का सहर होता है। और भी एक सहर होता है जो बच्चों की सेहत पे भी इफ़ेक्ट करता है और उसमें नज़र भी आती है बाज़ वक्त, और नज़र के भी मुख्तलिफ अकसाम हैं। आज अपना दर्स सिर्फ जादू का मुख्तसर है, नज़र के भी अकसाम बहुत से हैं और उससे भी बहुत से मुहलिक चीज़ें होते हैं ज़िंदगी में। मगर जादू में और भी एक किस्म ऐसा होता है जो उसमें औलाद की ग्रोथ बाज़ वक्त रुक जाती है, नज़र से भी होती है और बाज़ अमाल से होते हैं कि बाज़ बच्चे पढ़ाई में अच्छे रहते फिर अचानक उनकी पढ़ाई में दिल दिमाग भी कमज़ोर हो जाता, पढ़ाई के अंदर इंटरेस्ट नहीं, दिलचस्पी नहीं, बिल्कुल चेंज हो जाता है बच्चा, खाना पीना भी कमज़ोर हो जाता, बहुत से चीज़ें ऐसे महसूस होते हैं। और भी कुछ असहार और भी मुख्तलिफ चीज़ों के होते हैं मगर हम यहाँ पर किफ़ायत करते हैं ताकि मौजू का वक्त ज़्यादा लग चुका है। अब रहा मसला इलाज, इलाज से पहले आप लोग जानते हैं प्रिकॉशन बेटर दैन ट्रीटमेंट यानी कि इंसान एहतियात करने बेहतर है कि इलाज करने से, यानी कि बीमारी को लगने से पहले अपने आप को उससे महफूज रखे। और वो इंसान की 5 चीज़ों में है, सबसे पहले अल्लाह की वहदानियत और शिर्क के महफूज रहना, दूसरा अपनी नमाज़ों की पाबंदी और पाकीज़गी की तहारत, तीसरा सुबह शाम के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं और अज़कार और हर हाल में जो मौजूदा होते हैं, चौथा कि ईमान वाला कुरान और सुन्नत से जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बताएं कि सूरह बकरा की फजीलत घरों के लिए, इंसान के कुछ मखसूस अज़कार दुआएं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बताएं ये चीज़ के लिए ये पढ़ते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये चीज़ के लिए करते थे, दर तकलीफ़ के लिए पढ़ते थे, ये चीज़ें अपने आप को अपने बच्चों को याद दिला दें, क्योंकि ज़बानी
خود بخود اپن اللہ سے مانگیں گے تو ہم کو پناہ ملیں گے. غافل کو پناہ نہیں ملتی کیونکہ وہ اپنے آپ کو محسوس کرتا مجھے ضرورت ہی نہیں, کہیں کو دعا کروں میں, کہیں کو پڑھوں میں. تو معاملہ یہ چھوٹے موٹے اذکار جو فجر میں 5 منٹ بھی بیٹھے فجر کی نماز کے بعد اور مغرب سے پہلے آ کے 5 منٹ بیٹھ کے پڑھ لیے, یہ صبح سے شام تک آپ کی حفاظت اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے. اس لیے کہ یہ دعا ایک مؤمن کی درخواست اپلیکیشن ہے. اللہ تعالیٰ آپ پر زیادہ توجہ عنایت کیوں کرتا ہے؟ آپ کی دعائیں درخواستیں آ رہی بول کر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ وعدہ کر چکے ہیں, واللہ یعصمک من الناس, لوگ سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کریں گے. مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعائیں صبح شام پڑھا کرتے تھے, حالانکہ ان کو گارنٹی ہے حفاظت کی, مگر امت کو تعلیم دینے کے لیے کہ دیکھو میری حفاظت ہوئی تو بھی میں یہ صبح شام اللہ سے مانگ رہا ہوں. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء, حسبی اللہ لا, کتنے چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے تاکہ آپ اور ہم ان کی اقتداء کر کے ان کے نقش قدم چلیں, اپنی زندگی میں اپنا معمول بنائیں. یہ پریکوشن ہے. چیز اگر افیکٹ کری, پہلی چیز پینک ہونے کی ضرورت نہیں, دوسری چیز ڈر ہیبت خوف سے نہیں بلکہ یقین اور بھروسے کے ساتھ. امیڈیٹلی جو چیز کر سکتے, جو حالات اچانک اس وقت ہی پیش آئے, لوگ کیونکہ پہلے جھٹکے میں ہل جاتے ہیں, تو وہاں پر 3 چیزیں کر لیے تو انشاءاللہ کئی چیزیں کنٹرول میں آتے ہیں. پہلی چیز کان میں اذان دینا جس شخص کو تکلیف ہو رہی ہے, اور دوسرا سورہ بقرہ کی تلاوت یا رقیہ کے آیات جس کو بھی معلوم ہے. الحمدللہ آج بہت شائع کردہ ہے اس کی معلومات انفارمیشن. کوئی آیات آپ اپنے بچے بچی شوہر بیوی کس کو بھی اپنے ہاتھ رکھ کے بھی آپ پڑھ کر پھونک سکتے ہیں, اور اس طریقے سے لوگوں کے اندر کیفیت تاری مختلف ہوتی ہے. پہلی چیز آپ پینک نہیں ہونا, ڈرنا نہیں, کچھ بھی رہنے دیں, اللہ تعالیٰ میری مدد کریں گا, اللہ کا کلام ہے, اللہ کی بڑائی ہے. اذان دے کر پھر جو آیاتیں آپ کو یاد ہیں قرآن کے آپ پڑھ کے بھی پھونک سکتے. اور تیسری چیز کہ ہمیشہ وہ شخص جو افیکٹڈ ہے اس کو زیادہ ترغیب دیجئے کہ آپ ہی اپنی دعا کو لے کر چلیے, آپ ہی اپنا رقیہ کریٹ کر کے اپنے آپ سے پڑھیے. حسن البصری امام التابعین تھے, ان کے پاس ایک شخص آیا اور کہا یا امام ادعو اللہ لی فإنی مضطر. حسن البصری بڑے عالم دین تھے اور وہ لوگ جانتے ہیں کتنی بڑی ہستی ہے اللہ والی, جو ان سے درخواست کے لیے آیا اور کہا اے امام میرے حق میں دعا کیجئے, میں بہت زندگی سے بے بس ہو چکا ہوں. تو انہوں نے ایک ہی سوال کیا, قال احقا انت مضطر, کیا صحیح میں آپ بے بس ہو چکے ہیں زندگی سے؟ قلت بلا, بے شک میں بے بسی کی حالت میں بہت اتر گیا ہوں. قال فدعه انت, تو آپ ہی دعا کیجئے, فإنك احرى ان تجاب مني, آپ مجھ سے زیادہ دعا کی قبولیت کی حقداری رکھتے ہیں. کیا آپ نے قرآن میں یہ چیز کو نہیں سنا دیکھا, اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا, کون ہے جو بے بس کی پکار کو سنتا ہے اور اس کی حاجت روائی کرتا ہے؟ اِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ, کیا اللہ کے علاوہ اور کوئی ہو سکتا ہے؟ تو یہ مریض جس کو درد ہے وہ صاحب درد ہے, درد سے نکلتی اس کی دعا, باقی کے ہمدرد ہے. ہمدردی سے اور درد میں فرق بہت. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہنے سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرما, اور ہر شر سے باطل سے محفوظ رکھے. ایمان کی سلامتی, توحید کی زندگی, سنت کی اتباع کی زندگی, ہر جادو شیاطین اثرات بد نظر جو کچھ بھی مہلک اثرات یا بیماریاں ہیں اللہ ہم سب کو محفوظ کرتے ہوئے شفاء کامل شفاء عاجل عطا فرما, ایمان کی سلامتی کے ساتھ دنیا سے ایمان پر خاتمہ خیر سے کر دے. وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.